He ran towards his parents gaily and walked abreast of them for a while, being, however, soon left behind, attracted by little insects and worms along the footpath that were teeming out from the hiding places to enjoy the sunshine. So though he accompanied his parents again over and over again with them, and but still he was quite focused on the toys and the things out there in the fair. और हर बार थोड़ा थोड़ा वो पीछे छूट जाता था बिकॉज ही वॉज अट्रैक्टेड बाई दिस लिटिल इंसेक्ट्स एंड वॉर्म्स अलॉन्ग द फुटपाथ दैट वर टीमिंग आउट फ्रॉम देयर हाइडिंग प्लेसेस टू एन्जॉय द सनशाइन. दैट मीन्स जो इंसेक्ट्स थे, जो वॉर्म्स थे, जो फुटपाथ के जो लूप होल्स में हाइड थे, वो सनशाइन लेने के लिए जब बाहर आते थे, तो ये जो चाइल्ड था he was so excited that he used to still get over there, and he used to lag behind after every interval. So every time his parents had to call him out, "Come child, come," his parents called from the shade of a grove where they had seated themselves on the edge of a well. He ran towards them. To jab uske parents ek jagah pe thak ke baithe the well ki edge pe, tab uske parents se usse zor se bulaya ki come child, कम. एंड फिर से वो बच्चा दौड़ के उनके पास चला गया. अ शावर ऑफ यंग फ्लावर्स फेल अपॉन द चाइल्ड एज ही एंटर्ड द ग्रोव एंड फॉरगेटिंग हिज पेरेंट्स. तो जैसे ही वो ग्रोव के नीचे एंटर हुआ, एक घने से आप पेड़ भी कह सकते हैं, या फिर एक शेड जैसा था, तो जैसे वो उसके नीचे एंटर हुआ, उसके ऊपर यंग फ्लावर्स गिरे. And forgetting his parents, he began to gather the raining petals in his hands. उसके parents को भूल के फटाफट से जो फूल्स जो flowers नीचे गिरे थे उसको इकट्ठे करने लगा. But lo, he heard the cooing of doves and ran towards his parents. लेकिन फिर से उसने जो बाजू में well के अंदर doves आवाज कर रहे थे, तो वहां पे वो आवाज उसने सुनी और तुरंत ही वो अपने parents के पास चला गया, shouting, "The dove, the dove!" The raining petals dropped from his forgotten hands. लेकिन जैसे ही ये dove, dove चिल्लाते हुए अपने parents की तरफ गया, वो भूल गया कि उसने हाथ में कुछ petals भी collect किए थे. तो थोड़े थोड़े equal intervals पे वो raining जो petals थे वो उसके हाथों से गिरते जा रहे थे. Come, child, come! They called the child. फिर से child को बुलाया उसके parents ने, who had now gone running in the wild capers round the banyan tree. तो वहां पे जो बनियन ट्री था उसके वहां पे पास तक वो चाइल्ड के पेरेंट्स पहुंच चुके थे. तो वहां से उसके पेरेंट्स ने उसको चिल्ला के बुलाया. गैदरिंग हिम अप दे टुक द नैरो वाइंडिंग फुटपाथ. फिर छोटी सी फुटपाथ जो थी वहां पे उसके ऊपर उसको लेके चले गए आगे, विच लेड टू द फेयर थ्रू द मस्टर्ड फील्ड. सो मस्टर्ड फील्ड से होते हुए उसको फेयर की तरफ लेके जा रहे थे पेरेंट्स उसके.